सबसे पहले तो जब भी आप खुद या कोई भी फैमिली मेम्बर खाना खाकर जाए तो फ़ौरी तौर पर आपका क्या काम होना चाहिए कि टेबल से बर्तन समेट दें। उसके लिए आप ट्रे साथ लेकर जाएं और ट्रे के अंदर चीज़ें रखेंगे तो आपको ईजी हो जाएगा कैरी करना। और ख़ाली ट्रे ही नहीं, हाथ में डस्टर भी लेकर जाएं। फ़ौरी तौर पर क्लीनिंग कर देंगे ना तो ये काम तो आपका 1 मिनट में हो जाएगा और दोबारा आपको क्लीनिंग के लिए यहाँ नहीं आना पड़ेगा। तो आपकी टेबल भी क्लियर हो गई और आपने बर्तन भी उठा लिए। अब ये बर्तन उठाकर जाकर आपने ऐसे ही नहीं रख देने, आपने क्या करना है कि इनको फौरी तौर पर लगे हाथ ना इनको वॉश कर देना, वरना इसी तरह ही बर्तन इकट्ठे होते रहेंगे ना तो ऐसे फिर तो दिल ही नहीं करता। इसलिए जैसे ही हाथ में आए बर्तन आप फौरी तौर पर उनको वॉश करके तो उनको ड्राई होने के लिए रख दें।